हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त प्रभु मिश्रा स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल एग्जाम मंथन में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में जो हम लोग की यूपीपीसीएल टाइपिंग में जो स्पेशल कोड्स आते हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं। और हमारे कई दोस्त ऐसे भी हैं जिनको कैरेक्टर्स को लेकर के काफी ज्यादा प्रॉब्लम है, कोड्स को लेकर के काफी परेशान रहते हैं कि कोड्स हम याद करें या हम लोग को याद नहीं हो रहा है कोड्स। एग्जाम में जाकर के हम लोग क्या करेंगे, एग्जामों में तो अपना नाम याद ही नहीं रहता, हम लोग कोड्स कैसे याद करेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, काफी ज्यादा दिक्कत आती है। और मैंने ये चीज खुद अपने एक्सपीरियंस में कह सकता हूं कि कोड्स को लेकर काफी प्रॉब्लम होती है। अगर सपोज दैट आप टाइपिंग कर रहे हो, टाइपिंग छोड़ करके आपको बीच में कोड प्रेस करना पड़े तो हाँ, उससे कुछ टाइमिंग आप लोगों का स्पैन जो होता है वो कुछ ज्यादा लगता है। फिलहाल ये पूरी तरह से रिजॉल्व तो किया नहीं जा सकता कि आप लोगों का कोड सी में पूरी तरह से कम कर दूं, वो तो पॉसिबल नहीं है। हाँ, एक तरीका है कि जैसे आप लोगों के कोड्स बहुत ज्यादा अगर आ रहे हैं तो कोड्स को कुछ ऐसे कोड्स स्पेशल होते हैं जो आप लोगों के कीज से बन जाते हैं, और कुछ कोड्स ऐसे होते हैं जो आप लोगों के कीज से नहीं बन पाते हैं, जिनके लिए कोड्स की ही जरूरत पड़ती है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं उन्हीं सारी चीजों को अलग अलग कैरेक्टराइज करने की यहाँ पर कोशिश मैंने करी है। और आज की जो वीडियो है हम लोगों की वो स्पेशली उसी के लिए होगी और वो सारी चीजों के बारे में आज यहाँ चर्चा की जाएगी दोस्तों। तो आइए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो हम लोग के दोस्त अभी पहली बार हमारे इस चैनल पे आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, प्लस साथ ही साथ जो बेल आइकन आप लोगों को साइड में दिख रही है उसको जरूर प्रेस कर लें, ताकि हमारी जो अगली आने वाली नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को कंटिन्यू मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और जो भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, वरना आप बहुत ही अच्छी चीज अपने लिए एग्जाम में जो है उसको आप मिस करने वाले हैं। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो हम लोगों का ये सबसे पहला वर्ड आप लोगों को अपनी स्क्रीन पे अभी दिखाई दे रहा होगा, ये दोस्तों मैंने वर्ड लिया है रू और रू। दोस्तों ये जो आप लोगों के स्क्रीन पे इसमें दिख रहा है ये वर्ड बहुत ही ज्यादा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों इस तरह के वर्ड अक्सर आ जाते हैं एग्जामों में। और ये आप लोगों को सिर्फ इसीलिए दिया जाता है एग्जामों में कि आप लोगों को कंफ्यूज किया जा सके कि आप लोगों को वेदर वहां कोड यूज करना है या फिर आप लोगों को सिंपल कीबोर्ड से टाइप करनी है दोस्तों। तो ये चीज मैंने आप लोगों को इसीलिए यहाँ दोनों दे रखा है कि आप लोग इस चीज को वहां पर एग्जाम के टाइम आप लोग कंफ्यूज ना हो। अगर इस तरह से दोनों वर्ड आप लोगों को मिलते हैं, देखिए दोस्तों जो पहला वर्ड है वो आप लोगों को रू दिख रहा है, जो आप लोगों को कोड से बनता है, यानी उसका कोड होता है Alt+035। ठीक है, उसका कोड होता है Alt+035, जो आप लोगों का सिर्फ ये कोड से बनता है। ठीक है, और दोस्तों जो नीचे आप लोगों को दूसरा जो वर्ड आप लोगों को रू दिख रहा है बड़ा हुई जिसमें मात्रा लगी हुई है, वो दोस्तों आप लोगों का बनता है सिंपल। जैसे आप लोग अगर यह टाइप करते हो तो यह टाइप करने का आप लोग देख सकते हो, इसी फिंगर से आप लोग यह बनाते हो। ठीक है, और इससे आप लोग बनाने के लिए जो शिफ्ट के साथ आप लोग यूज करते हो यह वाली बटन के साथ। ठीक है, तो आप लोग इसको सिंपल कीज से ही बना सकते हो। तो दोस्तों इस तरह के जो भी आप लोगों को वहां अगर वर्ड मिलते हैं, आप लोगों को हूबहू जैसा आप लोगों के मैटर में दिया हुआ है, आप लोगों को सेम टू सेम वहां पर भी आप लोगों को टाइप करना होगा। तो दोस्तों उसके लिए अगर ऊपर वाला कोई वर्ड आता है तो आप लोग वो कोड से टाइप करोगे, और अगर नीचे का कोई अगर इस तरह का रू अगर आ जाता है तो आप लोग सिंपल अपने कीज से टाइप कर दोगे। इसीलिए दोस्तों मैंने ये दोनों वर्ड्स को यहाँ पर आपके सामने रखा है, ताकि आप लोग एग्जाम के टाइम जब आप लोगों को मैटर मिले तो आप लोग कंफ्यूज ना हो, क्योंकि ये दोनों वर्ड एकदम लगभग सेम टू सेम दिखाई देते हैं और बच्चे अक्सर एग्जामों में इस चीज को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं। ठीक है, दोस्तों जो भी आज इस वीडियो को देखें वो तो हमको उम्मीद है कि वो लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे, उन लोगों का जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। ये आप लोगों की स्क्रीन पे इसमें दूसरा वर्ड आप लोगों को दिख रहा होगा, ये दोस्तों जैसे अन्न वगैरह लिखते हो उसमें जो आधा न आप लोगों का ये बनता है। ठीक है, इसका कोड होता है दोस्तों 0153। ठीक है, और एग्जामों में ये भी ज्यादातर आप लोगों को पूछा जाता है, तो ये कोड आप लोग खास तौर से याद रखिएगा। जो भी दोस्त वीडियो को देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो प्लीज अपनी कॉपी पेन साथ में लेकर के बैठे, ताकि मैं जो भी चीजें यहाँ बता रहा हूं मैं इसका एक सीरीज आप लोगों को चलाने वाला हूं। एक वीडियो में सारे कोड्स दे देना पॉसिबल तो है नहीं, तो दोस्तों मैं जो भी इस तरह से इंपॉर्टेंट इस तरह से पॉइंट है कि हाँ ये चीज आने वाले हैं, मैं उन्हीं चीजों को यहाँ पर टॉपिक में अपने ले आ रहा हूं। दोस्तों प्लीज आप इस चीज को नोट करते हुए चलिएगा, कहीं एक जगह सिंपल आप लोग इस तरह का कॉपी ले लीजिएगा जहां पर आप लोग सिर्फ कोड्स ही लिख पाए। तो ये जितने भी मैं प्रोवाइड कर रहा हूं वहां आप लोग लिखते चलिएगा साथ में। अभी तो फिलहाल आप लोग नोट कर लीजिए कहीं ना कहीं, वरना ये आप लोगों को अगर छूट जाएगा तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। ठीक है, तो आगे देख लेते हैं। ये जो न है इसका कोडिंग है दोस्तों 0153। और दोस्तों ये ऐसी चीज है ना कि आप लोग कहीं भी पूरे यूट्यूब पे आप लोग सर्च कर लो, आप लोगों को ये चीज कहीं नहीं मिलने वाली है। अगर मिल जाती है दोस्तों आप कमेंट जरूर करिएगा कि हाँ ये चीज कहीं और भी है। ठीक है, इस तरह का कोई भी चीज आप लोगों को कभी भी कोई नहीं प्रोवाइड किया होगा, जो चीज मैं आप लोगों के लिए सर्च करके यहाँ प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक एक चीज जो भी चीज है इसको मैंने बनाया, तो दोस्तों इस बात पे एक लाइक तो जरूर बनता है। ठीक है, तो दोस्तों लाइक जरूर करिएगा जितने लोग वीडियोस को देख रहे हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों आप लोगों का न बन गया। और फिर अगला वर्ड ले लेते हैं।
अगला वर्ड है दोस्तों ये तो आप लोगों को दिख रहा होगा, जैसे आप लोग सत्ता वगैरह लिखते हो, ठीक है, जिसमें आप लोगों का ये आधा त आता है। एग्जामों में अक्सर इस तरह की सारी चीजें दी जाती हैं ताकि बच्चे वहां पर कंफ्यूज हो जाए। जैसे इसमें क्या है ना दोस्तों, बहुत से लोगों को जब त बनाना होता है तो वहां वो शिफ्ट के साथ जाते हैं और आधा त बना करके आते हैं, ठीक है। अक्सर लोगों के साथ अगर मैं इस तरह का दे दूं टाइप करने के लिए, अक्सर लोग करते हैं जाकर के वहां पर, अगर कीज के साथ वो बनाए कि नहीं हम कीज के साथ ही इसका यूज करेंगे, तो वो जाते हैं वहां पर आधा ता टाइप करके आते हैं, ठीक है। तो अगर आधा टा अगर आप लोग वहां टाइप करोगे तो वो आपके दृष्टिकोण से, मेरे दृष्टिकोण से सही रहेगा, लिखने के लिए वो सही रहेगा। लेकिन सॉफ्टवेयर पे अगर सॉफ्टवेयर इसको चेक करना है, ठीक है, अगर सॉफ्टवेयर उसको चेक करेगा तो वो तुरंत वहां उसको गलत कर देगा, ठीक है। अगर इस तरह का आप लोगों को कोई भी वर्ड दिखता है तो आप लोग हूबहू सेम टू सेम आप लोग बनाओगे, ठीक है, यानी आप लोग वहां कोड का यूज करोगे, ठीक है। देखिए दोस्तों, मैंने सिर्फ उसी को वहां पर वर्ड को यहाँ पर चुन करके मैं यहाँ लाया हूं जो वाकई एग्जाम में आप लोगों को कंफ्यूज करते हैं, तो मैं यहाँ वही सारी चीजें आप लोगों को सिर्फ प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो इसको नोट जरूर कर लीजिएगा, आप लोगों से मैं दूसरी बार कह रहा हूं अभी, ठीक है। आगे देख लेते हैं। आगे मैंने ले रखा है चंद्र बिंदु, जो आप लोगों के स्क्रीन पे यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा अभी। इसका दोस्तों कोड होता है 0161, ठीक है, इसको आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा 0161, ठीक है। इसके आगे देख लेते हैं, अगला है ख्र 0163, ठीक है दोस्तों, इसका कोड क्या है 0163, ठीक है। तो दोस्तों ये 0163 है, आगे इसमें 0 एक जगह छूट गया है, वो चीज मैंने ऊपर से लिख दिया है, ठीक है। ये 0163 होगा, ठीक है, आप लोग इसको नोट जरूर कर लीजिएगा 0163। देखिए दोस्तों, आप लोग यहाँ जो भी चीजें प्रोवाइड की जाएंगी वो 101% श्योर रहेगा, क्योंकि उसमें कोई मिस्टेक इसमें यहाँ पे नहीं की जाएगी, ठीक है, वो एकदम 101% श्योर करके ही आप लोगों को दी जाएगी, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्रम क्लियर हो गया होगा। आगे देख लेते हैं, और ये अगला जो आप लोगों की स्क्रीन पे दिख रहा है अभी, ये है आप लोगों का जो इन्वर्टेड कॉमास, यानी अगर हम लोग कोई इस तरह के सेंटेंस आते हैं, सपोज दैट कोई इस तरह से कोई सेंटेंस है, यानी किसी के द्वारा कही हुई कोई वाक्य अगर आता है, जैसे राम ने कहा कि की के बाद दोस्तों अक्सर आता है कि वह विद्यालय जाएगा, तो वह विद्यालय जाएगा जो भी होता है वो इन्वर्टेड कॉमास में होता है, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों ये आप लोगों के इन्वर्टेड कॉमास है, जो आप लोगों का स्टार्टिंग होता है वो होता है 0222, यानी 0222, ठीक है। ये 0222 होता है, ये आप लोगों का स्टार्टिंग का कॉमा होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो एंडिंग कॉमा होता है वो होता है 0223, यानी 0223, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर नोट करिएगा, ये दोनों आप लोगों का एक साथ आ गया है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। अगला देख लेते हैं, ये जैसे लिखा हुआ है ब्रह्मांड वगैरह इस तरह का, या ब्राह्मण वगैरह, या इस तरह का कोई भी शब्द आता है जिसके नीचे ह होता है, ह के नीचे म होता है दोस्तों, तो इसके लिए आपका कोड है दोस्तों Alt+0227, ठीक है। ये आप लोगों का कोड है ब्रह्मांड। अगर दोस्तों ब्रह्मांड अगर आप कीज से अपने लिखने जाओ बिना कोड के, तो दोस्तों ये आप लोगों का पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। आप लोगों को कीज के, आप लोग कीज से नहीं लिख सकते, ये आप लोगों को कोड से ही लिखना पड़ेगा जब भी आप लोग लिखोगे, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। आगे देख लेते हैं। आगे दोस्तों जैसे भक्त वगैरह शब्द होते हैं या भक्ति होते हैं, ठीक है, इनके लिए कोड एक आता है 0228, ठीक है। ये होता है आप लोगों का भक्त के लिए यूज किया जाता है। आप अगर इसको भी कीज से बनाना चाहो तो ये पॉसिबल नहीं है, ये नहीं बन पाता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। ये है दोस्तों आप लोगों के सामने दिख रहा होगा, ये आधा फ, ठीक है, ये बनता है दोस्तों 0182, ठीक है, 0182। अगर आप पूरा फ बनाने जाओ तो वो तो बन जाएगा कीबोर्ड से, ज्यादातर लोगों को पता भी होगा। फिलहाल इसको नहीं भी पता होगा वो बताएगा, वो चीज मैं आप लोगों को समझा दूंगा आगे। और ये आप लोगों का आधा फ है, जो आप लोगों का कीज नहीं बन पाता है, आप लोगों को उसके लिए कोड की हेल्प लेनी पड़ती है दोस्तों। इस तरह के जो भी वर्ड है उस चीज को मैंने यहाँ पर ले रखा है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे देखते हैं, ये है आप लोगों का ऊ, ठीक है, बड़ा ऊ, जो इसका कोड है दोस्तों 0197, ठीक है, 0197। तो इसको आप लोग नोट जरूर कर लिए होंगे, मुझे उम्मीद है दोस्तों। एक वीडियो में ये सारी चीजें बता पाना तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो दोस्तों मैं इसको क्या है कि एक जो इसका सिस्टमेटिक टेक्निक है उसकी तरह इसको मैं फॉलो करने वाला हूं। फिलहाल आज तो इसमें मेरा ये पहला वीडियो था, और फिर इसके बाद जो हम लोग का ये कोडिंग है, कोडिंग पे लेकर के पहला वीडियो था। इसके पहले तो बहुत ढेर सारे वीडियो आ चुके हैं यूपीपीएससी टाइपिंग पे, तो जिन दोस्तों का भी प्रॉब्लम है वो जाकर के हमारी प्लेलिस्ट जो यूपीपीएससी के नाम से उसको चेक कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों अगर आप लोगों की वीडियो पसंद आई तो आप इस पे ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिएगा, ज्यादा से ज्यादा इस पे लाइक जरूर दीजिएगा, ताकि अगर ये आप लोगों को अच्छी लग रही हो, ये समझ में आ रही है, तो मैं इसके जस्ट बाद जो हमारी अगली वीडियो है मैं उसको भी अपलोड कर सकूं। तो दोस्तों इस पे ज्यादा से ज्यादा कमेंट दिए ताकि हमको पता चले कि आप लोगों को ये चीज अच्छी लग रही है और ये चीज पसंद आ रही है। दोस्तों मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।